The contents of this program may not necessarily represent the views of UMA Channel. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن شاهدين وشاكرين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا سيدي يا حبيب الله Welcome to a very special broadcast live from the studios of Ummah Channel here in Blackburn, United Kingdom. Wherever you are watching this, a very warm welcome. I'm your host for the evening, Muhammad Shafiq, with our very special guest, the custodian of Darbar-e-Aliya Muhammadiyah Idgah Sharif, Peer Tariqat Rehbar-e Shariat, Sahibzada Sheikh Peer Hasan Haseebur Rahman Saab. Inshallah, they will be with us very, very shortly, and they will be enlightening us about the honor and status of Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, and secondly, spirituality. At a time in our lives where we see so many jali peers, maybe I can call them that, peers who are there for the British pounds and the dollars, but not there for the spirituality, we're going to see how can we identify a true sheikh. And so in the next hour or so, we'll give you that. मैं आपका मेज़बान मोहम्मद शफीक उम्मा चैनल के स्टूडियो से आपके लिए एक अजीम प्रोग्राम पेश कर रहे हैं जिसमें हमारे मेहमान खसूसी पीर तरीकत रहबर शरीयत शेख पीर हसन हसीबुर रहमान साहब जो दरबार अलिया मुहम्मदिया इदगाह शरीफ से तलक रखते हैं वो इंशाल्लाह कुछ देर में आपके सामने हम पेश करेंगे तो इंशाल्लाह वो बड़ी प्यारी इल्मी गुफ्तगू है वो आप फरमाएंगे तो उससे कबल जैसे हमारा अहले सुन्नत वल जमात का मामूल है नात सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तो मैं दरख्वास्त करूँ अच्छा मुझे क्या इंशाल्लाह वेरी वेरी शॉर्टली विल गो टू द फर्स्ट नाथ बट बिफोर वी डू दैट द नंबर विल अपीयर ऑन योर स्क्रीन वेरी वेरी शॉर्टली 01254277370 वी आर गोइंग टू हेयर अ नाथ फ्रॉम अ ब्रदर कॉल्ड नवीद मोहम्मद नवीद अतरी साहब ही इज गोइंग टू रीड द नाथ वेरी वेरी शॉर्टली एंड देन विल हेयर फ्रॉम आवर स्पेशल गेस्ट फ्रॉम पाकिस्तान And then Qibla Sahibzada Sahib. So it's very packed show. We've got about an hour, but inshallah, I'm sure you will benefit from this. But if you want to speak to Qibla Sahibzada Sahib, 01254-277-370. If you're calling us internationally, wherever you are, whichever part of the world you are watching this, if you're watching this online, if you're watching this through our various partners in the United States and Canada, in Africa, in Asia, and across the Middle East, I know many of you watching in Australia, New Zealand, Malaysia, Indonesia, wherever you are, Jazakallah, thank you so much for joining us. I hope you benefit from the blessed words of the Shuyukh that we have here today. So I'm waiting for the indication that we can go to our first Naat. Whilst we are waiting for that, I just want to say, if you want to join us on Twitter, official Ummah CH, use the hashtag Idgah on Ummah. They'll come straight here to me where I'm sat. But in the meanwhile, let's go to our first Naat. Okay. Sorry, bear with us. We will be very, very shortly going to our first Naat, Juan. But before we do that, the purpose of today's program is to enlighten you about what is required of our leaders of Ahle Sunnah wal Jamaat. We are going through some very difficult times as a community, and it's so, so important that when our youngsters are disconnected from Islam, are disconnected from spirituality, that they have to be reconnected. What better way to be reconnected? Okay, so it's very, very difficult. Is zamane mein, is waqt mein, kafi halaat bure hain. Har har aadmi apne aap ko peer kalata hai. Kisi pound ke piche ya dollar ke piche logon ko appointment dete hain, taweez ki गुफ्तगु होती है तो 600-700 पौन उसकी रकम रखते हैं तो आवाम जो है परेशान है कि असल वली जो है वो हमें कैसे मिलेगा मुझे यकीन है कि आज की रात में आज के इस प्रोग्राम में आप असल वली की ज़ियारत भी करेंगे और उसके अलावा गुफ्तगु भी सुनेंगे और उसके आखिर पर
जो आपको मैसेज मिलेगा वो ये होगा कि जब वली कामल की बारगाह में बैठेंगे, अगर वो वली शरीयत के मुताबिक ज़िंदगी नहीं गुजारा तो फिर वो वली नहीं है। तो आइए बुलबुल पाकिस्तान, ये कि अल्लाह ताला ने आपको ये सादे दी है क्योंकि हजूर के घर वाले हैं, जो हजूर के घर वाले होते हैं उनकी अपनी शान होती है। अल्लाह ताला ने आपको ये सादे दी है कि वो सिर्फ नात पढ़ते नहीं, वो नात लिखते भी हैं। मेरी मुराद बुलबुल पाकिस्तान, बुलबुल आलम इस्लाम, सैयद अल्ताफ़ हुसैन शाह काजमी साहब। किबला शाह साहब, अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। हजूर खरीद है, अल्लाह का बहुत कैसी है? अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह। खुशकिस्मत है कि किबला साहबज़ादा साहब के साथ आप ही तशरीफ़ लाएँ। डेफिनेटली तो मेरे लिए बहुत खुशी की बात है कि आपके इस उम्मा पे जब भी हम आते हैं तो कोई ना कोई ऐसा इवेंट जब भी होता है आपका, तो साहबज़ादा साहब के साथ हम यहाँ हाजिर होते हैं। और मैं समझता हूँ ये न सिर्फ मेरी खुशकिस्मती है, ये उम्मा चैनल की भी खुशकिस्मती है और तमाम देखने वालों की भी, कि साहबज़ादा साहब माशाल्लाह यहाँ तशरीफ़ लाते हैं और अपने मोहब्बत का, हुज़ूर की मोहब्बत का जो पैगाम है वो सारी दुनिया को इनायत करते हैं इंशाल्लाह। ये कुर्सी जो आप देख रहे हैं ये खाली क्यों नज़र आ रही है, इसकी वजह से किबला साहबज़ादा साहब पूरी कुछ देर में इंशाल्लाह तशरीफ़ लाने वाले हैं, वो पहुँच चुके हैं। और इंशाल्लाह किबला शाह साहब की नात तक इंशाल्लाह जितनी देर में किबला साहब तशरीफ़ लाते हैं इतनी देर में किबला शाह साहब की प्यारी ज़ुबान में नात शरीफ सुनते हैं। हज़रत किबला शाह साहब, हालांकि कुर्सी कोई खाली नहीं रहने देता जी जी, लेकिन ये अल्लाह वालों की शान है ना, वो कुर्सी की परवाह नहीं करते। क्या बात है। दो तीन अशार मैं पेश करता हूँ हुज़ूर की बारगाह में नात के लिए, सब मिलके हुज़ूर की बारगाह में दुरूद व सलाम पेश कीजिए, पढ़िए। सरकार की पढ़ता हूँ मैं, नात सरकार की पढ़ता हूँ मैं, बस इसी बात से घर में मेरे रहमत होगी, आपका नाम वसीला है मेरा, आपका रंजो गम में भी इसी नाम से राहत होगी। ये सुना है कि बहुत गौर अंधेरी होगी, कब्र का खौफ न रखना ए दिल, वहाँ सरकार कुल आलम की ज़ियारत होगी। कब्र का खौफ न रखना ए दिल, वहाँ सरकार कुल आलम की ज़ियारत होगी। उनको मुख्तार बनाया है मेरे अल्लाह ने, के खुल्द में बस वही जा सकता है, जिसको हसन है के बाबा
की इजाजत होगी, खुल्द में बस वो ही जा सकता है, जिसको हसन है के बाबा की इजाजत होगी। और उनकी चौखट पे पड़े हैं तो बड़ी मौज में है, पर लौट कर आएंगे जब उस दर से, मेरे दिल तू ही बता क्या तेरी हालत होगी। दो जहां में उसे फिर कौन पना में लेगा, के होगा रुसवा सरे में शर वो जिसे सैयदा जहरा के बच्चों से अदावत होगी। हश्र का दिल भी अजब देखने वाला होगा, कि जुल्फ लहरा के वो जब आएंगे फिर कयामत पे भी खुद ये कयामत होगी। सबरा साहब का इंतजार था, वो तो चीफ लाए। आखिरी शेर पेश करता हूं कि मेरा दामन तो गुनाहों से भरा है अलता, पर एक सहारा है कि मैं आप कहूं, इसी निस्बत से सरे हश्र शफात होगी। आपका नाम वसीला है मेरा रंजो गम में भी, इसी नाम से राहत होगी। माशाल्लाह, ये थे बुलबुले पाकिस्तान सैयद आफताब शाह काज़मी साहब। हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला इनकी इल्म उम्र में बरकतें अता फरमाए। ये जो सादत सरकार की ना से पढ़ते नहीं वो लिखते भी हैं, ये बहुत बड़ी सादत है। क्यों ना हो, क्योंकि ये हजूर के घर वाले हैं। हम दुआ करते हैं और उम्मा चैनल की पूरी टीम की तरफ से हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। माशाल्लाह, जो इंतज़ार की घड़ी है वो ख़त्म हो चुकी है। माशाल्लाह, ये जो हस्ती मैंने आपको इंट्रोड्यूस करनी है, ही डज़ नीड एन इंट्रोडक्शंस। ही इज़ अ रिनाउंड स्कॉलर इन हिज ओन राइट। ही इज़ अ शेख। ही हैज़ spent his whole life so far, and he's only 19, propagating the message of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, which is love, tolerance and peace and zikr. And if you want to get close to Allah, you have to get close to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, and you do that through spirituality, you do through that through the shuyukh, and particularly through the peer and the awliya. So tonight it gives me great pleasure to introduce a man who is from a pious family. We have very short time, so I'm going to keep my introduction very, very brief. As Qibla Peer Sahib often says, when people praise him in front of in a mehfil, he says, "Don't praise me, praise Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." It's not about me; it's about Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. जब भी किसी मेहफिल में, जब भी अल्हम्दुलिल्लाह मुझे सादत मिली कि ईदगाह शरीफ की मेहफिल में जाएं, कुछ मेहफिलों में जाएं तो वो बस पीर साहब का ही जिक्र करते हैं। तो ईदगाह शरीफ की महफिल में जब जाते हैं तो वो कहते हैं, बस हमारा जिक्र ना करें, बस सरकार की बात करें।
तो ये आपकी शान है, ये आपकी मिशन का काम है। मेरी मुराद पीर तरीकत रहबर शरीयत शेख पीर हसन हसीबुर रहमान साहब ज़ेब सजादा आस्ताना आलिया मुहम्मदिया ईदगाह शरीफ क़िबला सबज़ा साहब। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु रहमतुल्लाह। हुज़ूर खैरियत से हैं? सेहत कैसी है? आप खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। वक्त बहुत कम है तो मैं चाहूँगा बातें तो 8 बजे क्योंकि हमने ख़त्म करना है, तो टाइम आपका ही है साहब, ये जितना घंटा बाकी है। एक नात भी सुनी थी मगर टाइम बहुत कम है, तो आप तो शरीफ लाए हैं तो क्यों ना, बात सरकार की हो रही थी तो सरकार की शाम पर गुफ्तगू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القران الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انا اعطيناك القوثر سبحان الله وقال النبي صلى الله عليه واله وسلم الله معطي وانا قاسم سبحان الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن ولا ذلك ومن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق سوا اس واحد و یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں کریم ہے رحیم ہے بادشاہ ہے بادشاہوں کا بادشاہ ہے اور سچے ہیں اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کی محبت میں آج ہم یہاں پر اکٹھے ہیں اور वो अबीब अलैहिस्सलाम के जिनकी शानों को बयान फरमाते हुए आपका रब फरमाता है कि ऐ मेरे अबीब अलैहिस्सलाम कि अगर मैंने इस कायनात की तख्लीक की है ना, अगर मैंने इस सारी कायनात की तख्लीक की है तो वो आपकी खातिर की है। मैंने जो कुछ बनाया कायनात में, जो कुछ बनाया सारी कायनात की अगर तख्लीक की तो ऐ मेरे अबीब अलैहिस्सलाम आपकी खातिर की। अगर आपको ना बनाता तो कायनात की किसी चीज़ को ना बनाता, कायनात की किसी चीज़ को बनाता ही ना अगर आपको ना बनाता। यानी इस पूरी कायनात की हर चीज़ जिसमें शामिल हो जाती है, सारी खलकत की रब्बे करीम खालिक है, रब्बे करीम की ज़ात के अलावा इस कायनात में जितनी चीज़ें हैं वो खलकत हैं। अगर सारी खलकत की तख्लीक की तो ऐ मेरे हबीब अलैहिस्सलाम मैंने आपकी खातिर की। लेकिन रब्बे करीम फरमाता है, जब रब्बे करीम इस कायनात का जिक्र फरमाता है ना तो रब्बे करीम फरमाता है ये मता है कलील है, ये सब जो है ये मता है कलील है। अब आप देखें अगर आप इस सिर्फ दुनिया का ही अगर एक अंदाज़ा लगाना चाहें, इस दुनिया को अपने उसमें लाना चाहें, अपने एक पैमाने में लाना चाहें उसमें, तो आप नहीं तसव्वुर कर सकते। लेकिन पता नहीं इस तरह के कितने हज़ार आलमीन हैं, क्या क्या है, लेकिन रब्बे करीम फरमाता है ये सब कुछ जो है ये मता है कलील है। मैं चाहूँ तो इस तरह के कुन कह के इस तरह के कई हज़ार और इस तरह के कई और जो है वो वजूद में ले आऊँ, ये मता है कलील है, ये कुछ भी नहीं है, ये किल्लत है जी। लेकिन जब रब बारी आती है उसके अबीब अलैहिस्सलाम की, जब बारी आती है उनकी के जिनकी खातिर कायनात को तख्लीक किया, जब बारी हमारे आका की आती है, जब बारी हमारे मालिक की आती है, जब बारी हमारे बादशाह की आती है, तो रब्बे करीम फरमाता है इन्ना आतैना कल कौसर, हमने आपको कसरतें अता फरमाई। ऐ मेरे हबीब अलैहिस्सलाम हमने आपको कसरत अता फरमाई। और याद रखिएगा जब रब्बे करीम इस दुनिया को मताए कलील फरमाता है, इस कायनात को मताए कलील फरमाता है, तो इसका इल्म मताए कलील, इसका मालो मता मताए कलील, इसका सब कुछ मताए कलील है। और जब अपने हबीब का जिक्र फरमाता है तो फरमाता है इन्ना आतैना कल कौसर, हमने आपको कसरतें अता फरमाई। आप फैसला आप खुद कीजिए, जिसकी किल्लत का ये आलम है कि कायनात खत्म हो जाती है लेकिन अभी किल्लत है, उसकी कसरत का आलम क्या होगा, क्या आलम होगा। सुभान अल्लाह। जिसकी किल्लत का ये आलम है कि ये कायनात उसके सामने किल्लत है, ये कायनात उसके सामने एक किल्लत है, उसकी कसरत का आलम क्या होगा। और क्या किल्लत, अगर आज कोई खड़ा हो और याद रखिएगा रसूलुल्लाह की जात वो जात है जो अपनी हर सिफत में बेनजीर और बेमिसाल है। वाह वाह। कोई नबी तशरीफ लाए वो इल्म में कसरत लेके आए, कोई तशरीफ लाए वो हिकमत में कसरत लेके आए, कोई तशरीफ लाए वो हुस्न में कसरत लेके आए, हर किसी के पास कोई कसरत लेके आए, लेकिन सरकार की जात वो जात है जो अपनी हर सिफत में बेनजीर हो गई। अब अगर कोई इस मताए कलील से, इस ये दुनिया मताए कलील, ये कायनात मताए कलील, उसमें से एक किल्लत ये दुनिया, फिर उसमें से एक बहुत छोटी किल्लत एक शख्स, फिर उसमें से वो एक किल्लत, उस किल्लत के इल्म में से अगर कोई शख्स कहे कि आओ मैं उस कसरत का इल्म की हद तुम्हें बताने की कोशिश करूं,
قلت یہ طاقت نہیں رکھتی کہ اس کثرت کا ذکر کرے کہ جس کے بارے میں رب کریم فرماتا ہے انا آتینا کل کوثر. اور سرکار کی ذات اپنی ہر صفت میں نے جیسا کہ عرض کیا بے نظیر و بے مثال ہے, کوئی ثانی نہیں رکھتی. اگر سرکار کے جمال کی کثرت کو دیکھنا چاہیں, اگر سرکار کے جمال کی کثرت کو دیکھنا چاہیں تو حضرت مائی صاحبہ روایت فرماتی ہیں کہ ایک دفعہ جبریل امین سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوئے, عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میں نے ساری کائنات کا مشاہدہ کیا ہوا ہے, کائنات کے مشارق و مغارب کو میں نے دیکھا ہوا ہے, ساری کائنات کو دیکھا ہے, لیکن واللہ آپ جیسا حسین میں نے ساری کائنات میں کسی کو نہیں پایا. آپ جیسا حسین رب کریم نے پوری کائنات میں کسی کو بلایا ہی نہیں. اگر ہم آپ کے جمال کی کثرت کو دیکھیں تو بخاری شریف کی حدیث ہے, بخاری شریف ہے, حضرت جابر روایت فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ میں سرکار کی بارگاہ میں حاضر تھا, میں سرکار کی بارگاہ میں حاضر تھا اور میں نے کیا میں ملاحظہ کر رہا تھا کہ چودھویں کا چاند تھا, اس دن چودھویں کی رات تھی چاند کی, ایک طرف چودھویں کا چاند چمک رہا تھا اور دوسری طرف سرکار کا چہرہ چمک رہا تھا. وہ فرماتے ہیں میں ایک نظر اس چودھویں کے چاند کی طرف دیکھتا تھا اور دوسری نظر سرکار کے چہرے کی طرف دیکھتا تھا, یعنی ایک نظر چاند کے جمال کی طرف دیکھتا تھا اور ایک نظر رسول اللہ کے بد دعا کے مکھرے کے جمال کی طرف دیکھتا تھا. وہ فرماتے ہیں واللہ چاند کا جمال میرے آقا کے جمال کے آگے کچھ بھی نہیں تھا. اگر ہم آپ کے علم کی کثرت کی طرف دیکھیں, ابھی ٹائم بہت مختصر ہے, ہم نے پچھلے دنوں کافی طویل پروگرام کیا تھا آپ کے علم کی کثرت کے اوپر. اگر ہم آپ کے علم کی کثرت کو دیکھیں تو سرکار اکثر فرمایا کرتے کہ مجھ سے سوال کرو, جو ہو گیا اس کے بارے میں سوال کرو میں تمہیں خبر عنایت فرماؤں گا, جو ہو رہا ہے اس کے بارے میں سوال کرو میں تمہیں اس کی خبر عنایت فرماؤں گا, قیامت تک یا قیامت کے میدان میں یا قیامت کے بعد بھی جو کچھ ہوگا مجھ سے سوال کرو میں اس کی خبر عنایت فرماؤں گا. آپ کے علم کی طرف دیکھیں تو حضرت عمر روایت فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ سرکار ہمارے درمیان تشریف فرما ہوئے, ہمارے درمیان سرکار کھڑے ہوئے, سرکار نے خطبہ جاری فرمایا اور حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں کہ یہ وہ دن تھا کہ سرکار نے ہمیں ازل سے لے کر حضرت آدم علیہ السلام سے اس سے پہلے سے لے کر ازل سے لے کر ابد تک سب کچھ ارشاد فرما دیا, یہاں تک کہ جنت والے جنت میں چلے گئے اور جہنم والے جہنم میں چلے گئے. اور اگر ہم آپ کے اختیار کی کثرت کو دیکھیں, اگر ہم سرکار کے اختیار کی کثرت کو دیکھیں تو ہمیں نظر آتا ہے, میں بہت تیزی سے چل رہا ہوں ورنہ یہ ہر موضوع پہ جو ہے وہ گھنٹوں گفتگو کی جا سکتی ہے, اگر ہم آپ کے اختیار کی کثرت کی طرف دیکھیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ ایک اللہ کے نبی انہوں نے اعلان نبوت فرمایا, اعلان نبوت فرمایا تو اس وقت کا جو بادشاہ تھا اس تک ان کا یہ پیغام پہنچا, انہوں نے ان سے اس بادشاہ نے ان سے موقف سنا کہ بتاؤ اپنے رب کی کوئی سب سے بڑی شان بتاؤ جو شان سن کے ہم اس پہ ایمان لے آئیں, تو انہوں نے فرمایا کہ میرا رب جو ہے وہ زندگی اور موت دیتا ہے. میں بات سرکار کے اختیار کی کر رہا ہوں. انہوں نے فرمایا, نبی نے فرمایا کہ میرا رب جو ہے وہ زندگی اور موت دیتا ہے. اس بادشاہ نے کیا کیا, ایک بے گناہ کو ایک گناہگار کو جو ہے جس کو سزائے موت کا اعلان ہوا ہوا تھا اس کو رہا کر دیا اور ایک بے گناہ کو پکڑ کے لٹکا دیا سولی پہ, بولا دیکھو یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں کہ اس گناہگار کو اس نے گناہ کیا تھا اس نے جرم کیا تھا میں نے اس کو سزائے موت ہوئی ہوئی تھی میں نے اس کو رہا کر دیا اور یہ جو ہے یہ بے گناہ تھا اس کو میں نے پھانسی چڑھا دیا یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں اپنے رب کی کوئی اور بڑی شان بتاؤ. انہوں نے کہا سنو پھر میرا رب سورج یہاں سے نکالتا ہے اور وہاں پہ غروب کر دیتا ہے, آپ کر کے دکھاؤ نا وہ کھلا رہے گا, یہاں دیکھیے گود حضرت علی کی سر ہے رسول اللہ کا, حضرت علی کی گود میں سرکار کا سر مبارک ہے, سرکار آرام فرما رہے ہیں, اثر کا وقت نکل جاتا ہے, سرکار نے آنکھ مبارک کھولی, سرکار نے فرمایا علی اثر کا کیا ہوا نماز کا کیا ہوا, کہا یا رسول اللہ وہ وقت تو نکل گیا, سرکار نے فرمایا سورج کی یہ جرت کہ علی نے نماز نہیں پڑھی اور وہ ڈوب گیا, سرکار نے سورج کو اشارہ فرمایا سورج الٹے قدم واپس آ جاتا ہے, یا کیا خوب کا ہمارے یہ اختیار ہے سرکار کا, یہ اختیار ہے سرکار کا. اور ہمارا ایمان ہے کہ اس وقت اگر سرکار حکم فرما دے کہ سورج آج کے بعد تو نے یہاں سے نہیں بلکہ یہاں سے نکلنا ہے تو سورج کی یہ ضرورت نہیں تھی کہ آج کے بعد اپنا راستہ تبدیل نہ کرتا. یہاں پر ہمارے امام نے وہ امام کے جس نے ہر مسئلے میں ہماری دستگیری کی ہے, ہمارے اہل سنت کے سر کا تاج امام احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ, انہوں نے کیا خوب کہا کہ سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاک, ارے اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی ہمیں نظر آتا ہے. یہی جو لوگ جن کا اعلی حضرت نے شعر میں ذکر فرمایا, انہی کے اقابرین جب اس وقت سرکار کے اختیار پہ اختلاف کیا کرتے تھے, سرکار کے اختیار پہ اختلاف کیا کرتے تھے وہ حاضر ہوئے سرکار کے پاس. حضرت انس روایت فرماتے ہیں کہ کفار مکہ ایک دفعہ سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور کہتے ہیں یا رسول اللہ آج آپ ہمیں کوئی اپنا ایسا معجزہ دکھائیے
वो भी चौदहवीं की रात थी, चौदहवीं का चांद चमक रहा था। या रसूल अल्लाह आज कोई अपना ऐसा मौजजा दिखाइए कि जो देख के ए तारीफ किए गए। आपका इस्म शरीफ लेके आपकी बारगाह में अर्ज करते हैं कि आज हमें कोई ऐसा मौजजा दिखाइए कि हम आपका ईमान ले आए वो देख के। अगर ये चांद आप दो टुकड़े कर देना आज तो हम आप पे ईमान ले आएंगे। क्या होता है, हमारे आका इशारा फरमाते हैं और चांद दो टुकड़े हो जाता है। अगर आपके इख्तियार की कसरत को देखें तो सरकार खुद फरमाते हैं, सरकार की हदीस है, अल्लाह मोती वाना कासिम, देने वाला रब है और दिलाने वाला मैं हूं। आज अगर कोई दो सफात पढ़ के दो टके का बंदा, दो टके का इल्म हासिल करके, दो सफे पढ़ के ये बताने की कोशिश करे कि आओ मैं बताता हूं कि रसूलुल्लाह क्या जानते हैं, रसूलुल्लाह का इल्म क्या है, क्या दे सकते हैं। सरकार फरमाते अल्लाह मोती वाना कासिम, देने वाला रब है और दिलाने वाला मैं हूं। सरकार ने यहां ये नहीं इरशाद फरमाया कि क्या देने वाला रब है और क्या दिलाने वाला मैं हूं। वाह वाह वाह, सरकार ने यहां ये नहीं फरमाया कि क्या देने वाला रब है और क्या दिलाने वाला मैं हूं। सरकार ने फरमाया अल्लाह मोती वाना कासिम, अगर ये जानना चाहते हो कि क्या देने वाले हैं तो पहला जुमला देखो क्या है, अल्लाह मोती वाना कासिम, देने वाला रब है और दिलाने वाला मैं हूं। अगर सरकार ने ये नहीं फरमाया क्या देने वाला हूं तो मानना पड़ेगा जो देने वाला रब है वो दिलाने वाले आप हैं, जिस चीज का वो मोती है उस चीज के ये कासिम है। अब अगर ये जानना चाहते हैं कि कब से कासिम है, वाह वाह कब से कासिम है, वाह वाह। सरकार अब कोई कहे भाई ये तो सिर्फ उस दौर के लिए था, ये तो सिर्फ उस दौर के लिए था, तो नहीं, सरकार ने ये नहीं फरमाया कि इस दौर के लिए कासिम हूं या उस दौर के लिए कासिम हूं। सरकार ने फरमाया अल्लाह मोती वाना कासिम, अगर जानना हो कि कब से कासिम है तो फिर पहला जुमला देखो सरकार का, अल्लाह मोती वाना कासिम, मानना पड़ेगा जब से वो मोती है तब से ये कासिम है। अगर ये जानना चाहते हो कि कब तक कासिम है, अगर ये जानना चाहते हो, अगर ये कोई जानना चाहे कि कब तक कासिम है, कब तक, कब तक कासिम है, तो सरकार फरमाते हैं अल्लाह मोती वाना कासिम, जैसा कि हमें जब तो मानना पड़ेगा जब तक वो मोती है, जैसा कि हमेशा के लिए वो मोती है तब तक ये कासिम है। और यकीनी तौर पर सरकार के इख्तियार हमें नजर आता है कि सरकार एक दफा इरशाद फरमाते हैं, ये भी हजरत अनस रवायत फरमाते हैं कि सरकार का दरबार पाक लगा हुआ है, कब तक कासिम है मैं उससे बताऊंगा क्या क्या सरकार अता फरमाते हैं। तो सरकार का दरबार पाक लगा हुआ है, हजरत अंस रवायत फरमाते हैं कि सरकार ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत के 4 लाख अहबाब जो हैं उनको रब्बे करीम बगैर हिसाब के जन्नत में दाखिल फरमा देगा, बगैर हिसाब के जन्नत में दाखिल फरमा देगा। हजरत सिद्दीक अकबर ने अर्ज की या रसूल अल्लाह इसमें थोड़ा सा इजाफा फरमा दीजिए, इसमें इजाफा फरमा दीजिए। सरकार ने अपने हाथ मुबारक को यूं फरमाया और फिर यूं फरमाया, फरमाया लो इजाफा हो गया, ये इख्तियार है। हजरत अंस रवायत फरमाते हैं, फिर हजरत सिद्दीक अकबर ने दूसरी बार अर्ज की या रसूल अल्लाह इजाफा फरमा दीजिए और इजाफा फरमा दीजिए। सरकार ने फिर यूं फरमाया, फरमाया लो और इजाफा। फिर तीसरी मरतबा हजरत सिद्दीक अकबर ने अर्ज की या रसूल अल्लाह आज जब आपका दरिया रहमत एक जोश में आया हुआ है, नवाज रहे हैं सबको, तो या रसूल अल्लाह थोड़ा सा और इजाफा फरमा। सरकार ने फिर यूं फरमाया, सरकार ने फरमाया लो और इजाफा हो गया। अब इससे पहले कि हजरत सिद्दीक अकबर फिर अर्ज करें, हजरत उमर फारूक ने अर्ज की या हजरत सिद्दीक अकबर रुक जाइए, क्या आपको पता नहीं, हदीस के अल्फाज हैं, क्या आपको पता नहीं कि जब ये तो रसूलुल्लाह ने दोनों हाथ उठाए हैं, ये अल्फाज हैं, ये तो सरकार ने दोनों हाथ उठाए हैं, अगर सरकार जब आपने अर्ज की इजाफा फरमाए, पहले तो सरकार ने फरमाया 4 लाख, जब उसके बाद आपने इजाफे की अर्ज की तो सरकार ने, क्योंकि आप कह रहे थे अफजलुल बशर बाद अज़म्बिया अर्ज कर रहे थे, तो सरकार ने दोनों हाथ मुबारक उठाए। अगर सरकार एक हाथ भी उठा देते ना, सरकार ने यूं फरमाया ना, फरमाया इजाफा, तो हजरत उमर फारूक अर्ज कर रहे हैं, सरकार का दरबार लगा हुआ है, हजरत सिद्दीक अकबर को हजरत उमर फारूक अर्ज कर रहे हैं कि अगर सरकार उस वक्त एक हाथ भी उठा के यूं फरमा देते ना तो कायनात में कोई बाकी ना रहता। और फिर हदीस के अल्फाज देखिए, सरकार फरमाते हैं कि उमर जो कह रहा है सही कह रहा है, सही कह रहा है, ये तो हाथ, इस हाथ का कोई तसव्वुर कर सकता है, इस हाथ की शानों का कोई तसव्वुर कर सकता है। हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु, उनकी कुव्वत हाफजा कमजोर थी, कुव्वत हाफजा उनकी कमजोर थी, वो सरकार की बारगाह में हाजिर हुए, कहते हैं या रसूल अल्लाह बहुत सुनता हूं पर याद नहीं रहता, अल्लाह आप जो इरशाद फरमाते हैं मेरा दिल करता है कि मैं उसको बताऊं, लेकिन या रसूल अल्लाह याद नहीं रहता, कुव्वत हाफजा कमजोर है।
سرکار نے فرمایا اپنی چادر آگے کرو، سرکار نے پھر یوں فرمایا